Hello everyone. So today here is next topic, types of syringe and needles, which are very important for giving any medications. Okay, so giving medication by injection requires the use of the right syringe, right needle and the right part of the body. So syringe also used to remove blood from the body during blood donation, for blood sample and to transfuse blood into a patient. Okay, clear? Means aap jab bhi medications dete ho to medications dene ke liye hame kya hoti hai, syringe ki need hoti hai. Without syringe we can't give the IV medication or IM medication. So then the syringe is a simple reciprocating pump consisting of plunger that fit tightly within a cyclic cylindrical tube called a barrel, and the plunger can linearly put and post along the inside of the tube, allowing the syringe to take in the expense liquid to or gas through the discharge orifice at the front and end of the tube. Okay, so there has the anatomy of syringe, or we can say the part of syringe. So this is the plunger tip, this is the tip, here is volume marking the plunger, it is the flange and is the barrel. Okay, so barrel ka kya use hota aapko, barrel a hollow cylinder that holds the medication and it has calibration marking on the outer surface. Okay, to barrel kahan par hai aapka, ye kya kar raha hai aapka, a hollow cylinder that holds the मेडिकेशन, और क्या करता है आपका, कैलिब्रेट करता है ऑन द आउटर सरफेस. ओके, द नेक्स्ट इज प्लंजर, दिस इज, ये क्या होता है आपका, ये प्लंजर होता है. तो प्लंजर का क्या काम है, फिट्स इन द बैरल एंड इट इज मूव्ड बैक एंड फोर्थ, पुलिंग बैक ऑन द प्लंजर ड्रॉ अ मेडिकेशन और एयर इन टू द syringe and pushing in the plunger force air or medication out of the syringe. Okay, so that is plunger. The next is tip. Tip kya hota hai aapka, the end of the syringe that hold the needle. Aapne dekha hoga ye jo tip hoti hai yahan pe kya rehti hai hamari lagi hui needle, to ye jo hamara tip hota hai wo kisko hold karta hai, aapki needle ko. Okay, clear? So it is the part of the syringe. So the next is types of syringe. So syringe are available in a several different design and variety. Most are disposable and many come with an attached needle or with no needle at all. So you may select the size of syringe by the volume of medication it hold. Okay, so these are the types of syringe: 1 cc, 5 cc, 20 cc, 35 cc, 60 cc lock, 60 cc lever lock, 60 cc catheter. So according to medications we will use the syringe. Okay, syringe size continuum. तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे जो हमारी smaller volume होती है वो mostly use होती है हमारी subcutaneous और IM injections के लिए, and जो larger syringe होती है size and the lower the pressure flow, and जो हमारी 10 to 20 ml syringe होती है वो commonly used for central line catheter and medical tubing.
एंड 22 70 ml कॉमनली यूज फॉर इरीगेशन. ओके, दीज आर द सिरिंज साइज कंटिन्यूम. द नेक्स्ट इज सिरिंज टिप सेलेक्शन. सिरिंज टिप सेलेक्शन आप कैसे करोगे? तो आपका क्या है यहाँ पे द टाइप्स ऑफ सिरिंज टिप्स. द फर्स्ट वन इज ल्यूर लॉक टिप, देन स्लिप टिप, ईसेंट्रिक टिप एंड कैथेटर टिप. जो आपका ल्यूर लॉक टिप होता है ये क्या करता है, आपका सिक्योर करता है स्क्रू टाइप कनेक्शन को. ओके, एंड स्लिप टिप क्या करता है, आपका पुश ऑन कनेक्शन. एंड ईसेंट्रिक टिप ऑफ सेंटर टिप यूज फॉर सरफेस वेन और आर्टरी इंजेक्शन. एंड कैथेटर टिप क्या होता है, लॉन्गर एंड ट्रैप स्लिप टिप डिजाइन यूज फॉर इरीगेशन और विथ ट्यूबिंग. वी कैन सी हेयर जो आपका लॉक टिप होता है वो जनरली कहाँ पे यूज होता है आपका, जनरली यूज फॉर इंजेक्शन रिक्वायरिंग अ सिक्योर कनेक्शन ऑफ द सिरिंज टू अनदर डिवाइस एंड द टिप इज थ्रेडेड फॉर अ लॉकिंग फिट एंड इट इज कंपैटिबल विद अ वैरायटी ऑफ निडल्स कैथेटर एंड अदर डिवाइसेस. ओके, अ स्लिप टिप क्या होता है आपका, ये स्लिप टिप सिरिंज इज ऑल्सो अ वेरी कॉमन एंड द यूजर मे पुश द निडल हब ऑन टू द सिरिंज एंड फ्रिक्शन होल्ड द निडल हब इन अ प्लेस ऑफ द सिरिंज टिप एंड देयर इज नो लॉकिंग फंक्शन लाइक दैट फाउंड ऑन द ल्यूर लॉक. ओके क्लियर, तो यहाँ पे क्या है आपका लॉक सिस्टम है, लेकिन यहाँ पे क्या है आपका देयर इज नो लॉकिंग फंक्शन. एंड द नेक्स्ट इज ई सेंट्रिंग ल्यूर स्लिप. When you need to administer a medication parallel to the skin of the patient, so use these tips when you want to inject into the surface vein without having the needle penetrate through the both vascular walls. And aspiration of liquids medication is also effortless with this type of syringe. Okay. तो कहाँ allow for work require closer proximity to the skin, generally used for veni पंचर्स एंड एस्पिरेशन ऑफ फ्लूड. ओके, मोस्टली हम किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं इसको, वेन पंचर्स के लिए और एस्पिरेशंस के लिए. ई सेंट्रिक ल्यूर स्लिप टिप. द नेक्स्ट इज कैथेटर टिप. कैथेटर टिप्स आपका क्या होता है, दिस सिरिंजेस आर यूजफुली फॉर वुंड इरीगेशन, फॉर फ्लशिंग मेडिकल ट्यूबिंग. एंड मेडिकल मैन्युफैक्चरर मेक अ कैथेटर टिप विद अ टैपर्ड एंड टू अलाउ द कैथेटर टू स्लिप वन एंड ऑफ टू द टिप. जैसे किस चीज़ के लिए यूज होती है आपके, फ्लशिंग कैथेटर्स, गैस्ट्रोटमी ट्यूब्स और अदर डिवाइस. इंसर्ट कैथेटर टिप सिक्योरली इनटू द कैथेटर और गैस्ट्रोटमी ट्यूब एंड इफ लीकेज अकर्स रेफर्स टू यूअर फैसिलिटीज गाइडलाइंस. ओके, सो दीज वर द सिरिंज टिप सेलेक्शन. कैसे आपको सिरिंज टिप सेलेक्शन करना है, अकॉर्डिंग टू कंडीशंस. ओके, सो देयर इज अ स्टैंडर्ड सिरिंज. स्टैंडर्ड सिरिंज कैलिब्रेटेड इन अ मिली लीटर. ओके, सो अलाउ फॉर मेजरमेंट ऑफ स्मॉल डोजेज आर यूजुअली 3 ml. एंड नेक्स्ट इज जीरो कैलिब्रेशन. जीरो कैलिब्रेशन एज ऑफ बैरल नियर द निडल एंड लीडिंग रिंग क्या होता है आपका, टिप ऑफ प्लंजर क्लोजेस्ट टू निडल एंड ट्रेलिंग रिंग रिंग फार्थेस्ट फ्रॉम द निडल. ओके, जैसे आप पिक्चर्स में देख रखे हाइपोडर्मिक सिरिंज, जैसे हमने अभी एक्सप्लेन किया दिस इज द प्लंजर बैरल सिरिंज हब निडल निडल स्टिक प्रिवेंशन सेफ्टी डिवाइसेस हेयर ट्रेलिंग रिंग एंड लीडिंग रिंग. तो ट्रेलिंग का क्या करता है आपका, रिंग फार्थेस्ट फ्रॉम द निडल एंड लीडिंग रिंग इज टिप ऑफ प्लंजर क्लोजेस्ट टू निडल. ओके, नेक्स्ट इज सेफ्टी सिरिंजेस हैव सेम कंपोनेंट्स एज स्टैंडर्ड सिरिंज. जो आपके स्टैंडर्ड सिरिंज होती है और जो सेफ्टी सिरिंज होती है, इनके कंपोनेंट्स क्या होते हैं आपके सेम होते हैं. सो इंक्लूड अ सेफ्टी
mechanism and reduce the chances of needle stick injury. The next is prefilled syringe. Prefilled syringe क्या होती है आपका? Prefilled syringe contain a single standard dose of medication and when using a prefilled syringe measure the dose carefully and discard any excess medication in a prefilled syringe prior to injection. Okay, जो आपकी prefilled syringe जो होती है ये क्या करती है आप ये क्या करते हैं आपके contain single standard dose of medication. Clear? The next is prefilled syringe. When using a prefilled syringe, examine the marking to determine whether the syringe is calibrated in milliliter or milligram. Okay, so first of all आपको क्या करना है examine करना है marking को and then calculate the dose accordingly to patient prescription. The next is insulin syringe. Insulin syringe तो आप सबने सुना ही होगा क्या होता है आपका insulin syringe. Insulin syringe are used only to measure and administer the insulin. Okay. Units कितनी होती है इसकी 100 insulin most commonly common form and they are calibrated in units. जो आपकी insulin syringe होती है वो किस में calibrate होती है आपकी units में. तो 100 insulin syringe are available in 50 and 100 unit capacities. Okay. ये आपकी इंसुलिन सिरिंज है ये आपकी 100 यूनिट इंसुलिन सिरिंज है एंड दिस इज द 50 यूनिट इंसुलिन सिरिंज. ओके, कंपैरिजन करेंगे अगर हम इंसुलिन सिरिंज का तो ये क्या है आपका 50 यूनिट सिरिंज है एंड दिस इज 100 यूनिट सिरिंज. ओके, इसमें आप देखो 5-10 इसमें आपका सीधा 10 में वो आ रहा है ना 10 to 40, 10 40 to 60, 60 to 70, but here 25 to 30, 32, 35 and 35 to 40 and 42 to 45, 45 to 50. Okay, and the next the rule 8 to 4 इसमें क्या होता है आपका never use any type of syringe other than a insulin syringe to measure and administration in whenever you are giving insulin you can't give insulin from another syringe. ओके, आपको इंसुलिन किससे देना है ओनली फॉर इंसुलिन सिरिंज. ओके, बिकॉज क्यों? क्योंकि जो हमारी इंसुलिन सिरिंज होती है ये हमारी किस में होती है यूनिट्स में होती है. अभी आपको मैंने अभी सिरिंज सिखाई तो उसमें क्या होता था 5 ml, 3 ml, 20 ml. लेकिन जब हम व्हेनेवर वी आर गिविंग द इंसुलिन टू द पेशेंट वी यूज ओनली द इंसुलिन सिरिंज. ओके, द नेक्स्ट इज ट्यूबरकुलिन सिरिंज. बोथ आर डिफरेंट. आप इनमें इनमें कंफ्यूज मत होना क्योंकि जो हमारी ट्यूबरकुलिन सिरिंज होती है और जो हमारी इंसुलिन सिरिंज होती है ये दिखने में क्या होती है मोस्टली सेम होती है लेकिन डिफरेंस है इनमें. जो ट्यूबरकुलिन सिरिंज होती है आपके कहाँ यूज़ होती है? सबक्यूटेनियस इंजेक्शंस के लिए, इंट्राडर्मल इंजेक्शन के लिए, और अगर डोजेस लेस देन 1 ml है आपका तो देन वी विल यूज़ द ट्यूबरकुलिन सिरिंज. एग्जाम्पल PPD स्किन टेस्ट के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, वैक्सीन्स के लिए ये यूज़ होती है क्योंकि वैक्सीन्स में भी हम कितना देते हैं 0.1 ml या 1 ml ही देते, लेस देन 1 ml के लिए क्या होती है ये यूज़ होती है. हिपेरिन पीडियाट्रिक मेडिकेशंस के लिए और इफ एली एलर्जिक एक्सट्रैक्ट. ओके, सो ट्यूबरकुलिन सिरिंजेस हमारी किस में कैलिब्रेट होती है? 100 ml. जो हमारी इंसुलिन सिरिंज थी वो किस में कैलिब्रेट हो रही थी? यूनिट्स में. सो रिक्वायर्स केयरफुली मेजरमेंट. कैलिब्रेशन आर क्लोजर together and carefully align leading ring with correct calibration. Okay, ये आपकी क्या है? ट्यूबरकुलिन सिरिंज. 1 ml ट्यूबरकुलिन सिरिंज आपकी 1 ml की होती है, ठीक है, एंड 0.5 ml ट्यूबरकुलिन सिरिंज. ओके, इसमें हम ml है और जो हमारी वो क्या है इंसुलिन सिरिंज आपकी यूनिट में. ओके, सो कंपेरिजन ऑफ ट्यूबरकुलिन सिरिंज दैट इज 0.5 ml सिरिंज और इज 1 ml सिरिंज. अगर हमें 1 ml पेशेंट को मेडिकेशन देनी है मोस्टली चिल्ड्रंस में यूज करते हैं या फिर अगर हमें कम डोज देनी है. ओके, सो यू कैन सी हेयर एंड द नेक्स्ट इज सिरिंजेस फॉर एस्टेब्लिश्ड फॉर IV लाइन्स यूज टू एडमिनिस्टर मेडिकेशन एंड फ्लूज डायरेक्टली इन टू अ पेशेंट्स वेन. ओके, जो हम डायरेक्टली कहाँ
देते मेडिसिन पेशेंट्स की वेन में. ओके, सो यूज़ द इंजेक्शन पोर्ट ऑफ एनी आईवी लाइन. दिस इज आईवी लाइन. एडवांटेज क्या है इसका आपका? एलिमिनेट रिपीटेड पंचर्स एंड डिक्रीज द रिस्क ऑफ निडल स्टिक इंजरी एंड अलाउ द कंपैटिबल ड्रग्स टू यूज बी एडमिनिस्टर्ड टुगेदर. ओके, सो इनेबल टू डायल्यूटेशन ऑफ मेडिकेशन एंड द नेक्स्ट इज लार्ज कैपेसिटी सिरिंज. लार्ज कैपेसिटी मतलब आपकी जैसे 5 ml हो गई, 6 ml हो गई, 12 ml हो गई, 40 ml हो गई, 50 ml हो गई, ये किसके अंदर आती है आपकी? लार्ज कैपेसिटी सिरिंज. ओके, वॉल्यूम इज मेजर्ड इन मिलीलीटर बट कैलिब्रेशन मे वेरी द लुक केयरफुली एट द मार्क टू मेजर एन एक्यूरेट अमाउंट ऑफ मेडिकेशन लाइक दिस लार्ज कैपेसिटी सिरिंज 10 ml सिरिंज. ओके, सो दीज ऑल अबाउट द सिरिंज. सो नेक्स्ट टॉपिक इज निडल. ओके, दिस द एनाटॉमी ऑफ निडल और पार्ट्स ऑफ निडल. ये आपका क्या होता है? निडल कैप होता है. दिस हब शाफ्ट बेवल एंड ल्यूमन. ओके, वी कैन सी हेयर ऑल्सो ल्यूमन. दिस इज द पॉइंट. बेवल शाफ्ट प्लास्टिक शीट जिससे ये कवर होता है. ल्यूमन हिट और हब. ओके, सो ल्यूमन क्या होता है आपका? ल्यूमन इज अ द बोर ऑफ अ हॉलो निडल. ओके, एंड बेवल क्या होता है आपका? द फ्लैट स्लैंटेड एज ऑफ द निडल दैट हेल्प टू ईज द इंसर्शन ऑफ द निडल इन टू द टिश्यू एंड देयर आर फाइनर कट्स एंड डिफरेंट लेंथ ऑफ बेवल सच एज अ फाइन टिप बेवल विच इज यूज फॉर इंसुलिन सिरिंज निडल्स. And the finer the cut of the bevel and the less pain felt by the patient and the less trauma to the patient tissue. Okay, and shaft is the hollow steel of the needle through which the medication passes into the patient. Okay, and the hub is the component that facilitate the attachment of the needle to the syringe and the hub is color coded. जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो येलो है, ग्रीन होता है आपका, ऑरेंज, सो मेनी कलर्स आर देयर. कलर कोडेड फॉर इजी रिकॉग्निशन ऑफ द साइज एंड मस्ट रिमेन स्टराइल व्हेन द असेंबलिंग द निडल एंड सिरिंज. ओके, देयर इज एनी सेफ्टी डिवाइस अ मैकेनिज्म ऑफ शील्ड द निडल आफ्टर यूज. ओके, सो दीज वर द पार्ट ऑफ द निडल. And the next is the criteria for selecting the right needle has three primary consideration. The first is gauze, length and use. Okay, there are different gauze. So needle gauze measure the width or diameter of the needle and the length measure from the hub to the tip of the needle. And the needle use refers to how the deep the needle must transverse to the reach the target injection area. So these injection depth include intradermal, subcutaneous and intramuscular injection. Okay, so jo aapka needle gauze hota hai refers to the diameter of the needle. Gauze selection is determined by the viscosity of thickness of the medication. And gauze size that are typically used in ambulatory care range from 20 to 27 gauze. Okay, and the larger the gauze the smaller the diameter of the needle. For example, 22 gauze needle would be smaller in diameter than a 20 g gauze needle. Okay, क्या है यहाँ पे? जो आपकी 22 gauze की needles होगी वो smaller होगी in diameter में किसके? जो आपकी 20 gauze निडल्स होगी. तो अकॉर्डिंग टू मेडिकेशन थिकनेस और विस्कोसिटी वी विल यूज द निडल गॉज. ओके, सो गॉज विस्कोसिटी निडल मेडिकेशंस रूट एग्जांपल लाइक 90 to 20 थिकर और ऑयल बेस्ड मेडिकेशंस
क्योंकि जो हमारी 19 to 20 गॉज नीडल्स होती है वो हम ऑयल बेस्ड मेडिकेशंस के लिए यूज़ करते हैं, लाइक आयम हार्मोन्स, स्टेरॉइड्स के लिए पेनिसिलिन एंड सर्टेन विटामिंस प्रिपरेशंस। एंड जो हमारी 21 to 23 एक्वस होती है वो किसके लिए, वाटर बेस्ड मेडिकेशंस होती हैं, लाइक हमारे आयम इम्यूनाइजेशन एंड अदर वाटर बेस्ड मेडिकेशंस। एंड जो 23 to 25 गॉज बेस्ड मेडिकेशन, सबक्यूटेनियस इम्यूनाइजेशंस, एलर्जिक मेडिकेशन एक्सेट्रा। ओके, सो दीज आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ गॉज विस्कोसिटी नीडल्स मेडिकेशंस। एंड 26 to 27 एक्वल बेस मेडिकेशंस आर इंट्राडर्मिनल एलर्जी टेस्टिंग एक्सट्रैक्ट एंड पीपीडी एक्सट्रैक्ट। एंड 30 एक्वल बेस मेडिकेशन सबक्यूटेनियस यूज वेन द रिपीटेड इंजेक्शन आर गिवन यूजअली सच एज अ इंसुलिन अल्ट्रा फाइन पॉइंट। ओके, दीज आर योर नीडल साइजेस, 26 गॉस, ओके 30 mm, 10 mm, 25, 21। आप यहाँ पे देख रहे होंगे डिफरेंट डिफरेंट कलर है सबके, 40 mm ऑयली सॉल्यूशन। ओके, सो दीज आर द साइजेस ऑफ नीडल, लेंथ इंट्राडर्मिनल नीडल गॉज अगर 25 to 26 गॉज है तो इसकी 3 to 8 और 5 to 8 इंच की क्या होगी, लेंथ होगी। ओके, सबक्यूटेनियस 23 to 27, दैट इज द लेंथ इज 1/2 एंड 3 to 4 इंचज। एंड अगर इंट्रामस्कुलर के लिए 18 to 23 गॉज नीडल्स यूज करेंगे हम, दैट इज 5 to 8 और हाफ इंचज। ओके, सेम हेयर एंड नीडल यूज, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन, सबक्यूटेनियस इंजेक्शन, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन, अकॉर्डिंग टू दैट हम क्या करेंगे, नीडल्स का यूज़ करेंगे। ओके, यहाँ पे देख रहे होंगे नीडल साइज हम ऑलरेडी देख चुके हैं, 19 गॉज, 20 गॉज, 21 गॉज, 23 गॉज एंड 25 गॉज। दीज ऑल अबाउट द नीडल्स और सिरिंज। ओके, द नेक्स्ट इज प्रिवेंटिंग नीडल स्टिक इंजरी, क्योंकि आपने देखा होगा सिरिंज से हमें क्या हो सकती है, नीडल से इंजरी हो सकती है, तो उससे हमें कैसे प्रिवेंट करना है। वन ऑफ द मोस्ट पोटेंशियली हजार्डियस प्रोसीजर दैट हेल्थ केयर पर्सनल फेसेस यूजिंग एंड डिस्पोजिंग ऑफ नीडल एंड शार्प। सो नीडल स्टिक इंजरी प्रिवेंट अ मेजर रिस्क फॉर इन्फेक्शन विद हेपेटाइटिस बी वायरस, ह्यूमन इम्यूनोडिफिशियंसी वायरस एंड मेनी अदर पैथोजेंस। ओके, जैसे सपोज पेशेंट HIV एड्स का है, अगर उसकी नीडल हम पे प्रिक हो गई तो क्या होता है, देयर इज द चांसेस ऑफ इन्फेक्शन। ओके, सो यूज एप्रोप्रिएट पंचर प्रूफ डिस्पोजल कंटेनर टू डिस्पोज ऑफ अनकैप्ड नीडल्स एंड शार्प। ओके, एंड नेवर थ्रो शार्प इन वेस्ट बास्केट्स एंड नेवर रिकैप यूज निडिल। जब आप एक बार यूज कर देते हो निडिल को तो उसको रिकैप नहीं करना है। एंड द वेन रिकैपिंग अ निडिल यूज अ वन हैंडेड स्कूप मैथड, एंड दिस इज परफॉर्म बाय प्लेसिंग द निडिल कैप एंड सिरिंज विद निडिल हॉरिजेंटली ऑन द फ्लैट सरफेस। एंड द नेक्स्ट इज इंसर्टिंग द निडिल इन टू द कैप यूजिंग वन हैंड एंड देन यूजिंग यूअर अदर हैंड टू पिकअप द कैप एंड टाइटन इन टू द निडिल हब। ओके, सो थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग।